Hello everyone. So I'm here to present one more video. In this video, we are going to discuss about the raw score, scale score, marks versus percentile. काफी लोग पूछते हैं कि सर कितने मार्क्स पे कितना परसेंटाइल आएगा, कितना अटेम्प्ट हमें करना है. सो ऑल दीज क्वेश्चंस आई एम गोइंग टू एड्रेस इन दिस वीडियो. सो वॉच द वीडियो टिल द एंड एंड इफ यू लाइक इट देन डेफिनेटली डू नॉट फॉरगेट टू कमेंट एंड शेयर इट. सो लेट्स बिगिन गाइस. नाउ व्हाट इज कैट परसेंटाइल? Now, percentiles is a statistical tool used to determine whether an individual score or performance stands relative to a group of people who have taken the same test or evaluation. So basically, it is a relative term. It does not mean that how many questions you correct and how much marks you will get and how much percentile you will get. Every year it gets changes and it is basically based on the performance of other candidate. In the same paper, you might get 50 marks and you might getting 80 percentile, and in the same paper you are getting 40 marks and next year or in other slot you might get 90 percentile. Why it is happening? It is happening because that is based on the difficulty level of the paper. If the paper is tough, then you will get the good percentile even at the less score, and if the paper is easy, then you will get less percentile even at the good score. So that is a relative term. And what is that percentile means? 80 percentile. You are getting 80 percentile means that whatever percentage or whatever the number of candidates are appearing in the exam, out of 80% candidates got less marks than your marks, you are among the top 20% of the candidate. और सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं. लेट्स से यहां पे मैंने एग्जाम्पल दिया है. फॉर इंस्टेंस, इफ यू स्कोर इन द 70th परसेंटाइल ऑन द कैट, इट मींस दैट योर परफॉर्मेंस वाज बेटर देन 70% ऑफ द पीपल हु टुक द टेस्ट एंड ओनली 30% ऑफ द 30% परफॉर्म्ड बेटर देन यू डिड. सो लेट्स से 2 लाख पीपल अपीयर इन कैट एंड यू आर गेटिंग लेट्स से 70 परसेंटाइल मार्क्स, राइट? 70 percentile means you are among the top 60,000 candidate and 140,000 people have scored less than yours. So 70 percentile means you are above 70 percentile of the candidates. So you are among the top 60,000 and 1.4 lakh candidate are below. That is the meaning of percentile. Iska mark se koi lena dena nahi hai. ठीक है, तो आप ये मत सोचो कि कितने मार्क्स पे मेरा कितना परसेंटाइल आ जाएगा. दैट इज नॉट फिक्स्ड. एवरी ईयर मार्क्स और परसेंटाइल चेंज होंगे. इट विल डिपेंड ऑन द डिफिकल्टी लेवल ऑफ द पेपर. तो आई एम श्योर ये आपको परसेंटाइल का मतलब समझ में आ गया होगा. ठीक है, और देखते हैं रॉ स्कोर क्या होता है. नेक्स्ट टाइम इज रॉ स्कोर. व्हाट इज रॉ स्कोर? रॉ स्कोर इज बेसिकली द स्कोर विच यू विल गेट इट आफ्टर मल्टीप्लाइंग द करेक्ट नंबर बाय 3 एंड डिडक्टिंग रॉन्ग मार्क्स बाय -1. That is a raw score. Take a simple example. Let's say there are 22 questions in quant section, right? And you get 16 questions correct and you did 4 questions wrong and 2 questions were unattempted. And I'm assuming that all the questions which were wrong were MCQ based question, because you know there can be certain theta questions jinka negative marking nahi hota. Main usme nahi ja raha. Filhal we are taking the simple example. रॉ स्कोर कहां से आएगा? ये चलो 4 क्वेश्चन रॉन्ग किए जिसमें 3 एमसीक्यू थे और 1 टीटा बेस्ड क्वेश्चन था. टीटा होते हैं टाइप इन द आंसर, जिसमें ऑप्शन नहीं होते हैं, यू हैव टू राइट द आंसर. ठीक है, इसके नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसके नेगेटिव मार्किंग -1 है. तो हमारे जो रॉ स्कोर हमारा बनेगा वो कितना बनेगा? वो बनेगा 16 क्वेश्चन हमने करेक्ट किए तो उसके लिए +3 मिलेगा, 48 मार्क्स यहां से हम मिल गए. लेकिन हमने 3 एमसीक्यू गलत किए हैं तो उसके लिए हमारा 1 मार्क डिडक्ट होगा, और जो 1 टीटा बेस्ड क्वेश्चन हमने गलत किया है उसके लिए हमारा कोई भी मार्क डिडक्ट नहीं होगा. तो हमारे जो डिडक्शन होंगे मार्क्स में वो होंगे -3. अनअटेम्प्ट का ना तो कोई मार्क मिलेगा ना ही डिडक्ट होगा, तो इसका आपको कुछ लेना देना नहीं है अनअटेम्प्ट से. तो आपका जो रॉ स्कोर बना वो बना 45 मार्क्स. दैट इज कॉल्ड रॉ स्कोर. तो रॉ स्कोर इज नथिंग, इट इज योर करेक्ट नंबर विथ 3 एंड रॉन्ग को -1 से मल्टीप्लाई करके जो भी एक्चुअल स्कोर आएगा वो बन जाता है आपका रॉ स्कोर. अब एक और टर्म आपने सुनी होगी, व्हाट इज दैट? स्केल्ड स्कोर. रॉ स्कोर से परसेंटाइल नहीं निकलता है, राइट? परसेंटाइल निकलेगा आपका कन्वर्ट होके स्केल्ड स्कोर में. इसका मतलब क्या होता है स्केल्ड स्कोर? अब ये बताओ यार, तुम्हारा तो 45 मार्क्स आया, तुमने पेपर दिया था स्लॉट 1 में,
अलग अलग स्लॉट होते हैं, डिफिकल्टी लेवल ऑफ एवरी स्लॉट दे ट्राई टू मेक इट सेम, बट ऑब्वियसली इट कैन नॉट बी सेम, सो देयर हैज टू बी स्लाइट डिफरेंस बिटवीन ईच स्लॉट. सो लेट्स से द सेम द योर फ्रेंड अपियर इन स्लॉट टू एंड द पेपर वॉज डिफिकल्ट एंड ही गॉट ओनली 42 मार्क्स, राइट. अब यार ये तो गलत बात होगी कि आपके पेपर इजी आए और आपको 45 मार्क्स मिले और आपका फ्रेंड जो इंटेलिजेंट था उसके सिर्फ 42 मार्क्स आए क्योंकि पेपर डिफिकल्ट था. तो क्या आपका स्कोर ज्यादा आएगा और उसका स्कोर कम आएगा? ऐसा नहीं है. तो क्या होता है स्केल्ड स्कोर में? बेस्ड ऑन द डिफिकल्टी लेवल ऑफ ईच स्लॉट स्केलिंग कर दी जाती है, ठीक है. अगली स्लाइड में देखते हैं स्केलिंग क्या होती है. आई एम श्योर थोड़ा सा आइडिया आपको लग गया होगा कि रॉ स्कोर के बेसिस पे परसेंटाइल डिफाइन नहीं हो सकता. तो स्केल्ड स्कोर क्या होता है? स्केलिंग इज द प्रोसेस बाय विच एडजस्टमेंट्स आर मेड टू द रॉ स्कोर फॉर ईच सेक्शन टू इंश्योर फेयर कंपेरिजन टू द स्कोर अक्रॉस ऑल द स्लॉट. द स्केलिंग सिस्टम टेक्स इंटू अकाउंट द डिफरेंसेज इन द डिफिकल्टी लेवल्स बिटवीन द वेरियस टेस्ट वर्जन एंड एंश्योर दैट द स्कोरिंग इज स्टैंडर्डाइज्ड अक्रॉस ऑल द स्लॉट्स. सेम चीज जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताई थी. द कैट स्कोर कार्ड डिस्प्ले द स्केल्ड स्कोर. वो आपका रॉ स्कोर नहीं दिखाता है, स्केल्ड स्कोर दिखाएगा विच इज ए मॉडिफाइड वर्जन ऑफ द ओरिजिनल रॉ स्कोर. द रॉ स्कोर फॉर ईच सेक्शन ऑफ द एग्जाम वेरीज बेस्ड ऑन द डिफिकल्टी लेवल ऑफ दैट सेक्शन इन योर पर्टिकुलर स्लॉट. तो क्या होता है, जो सेक्शन ईजी होगा, अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था उसमें मान लो आपके 45 मार्क्स है और एक स्लॉट जो स्लाइटली डिफिकल्ट था उसमें किसी बच्चे के 42 मार्क्स आए, तो क्या करते हैं, स्केलिंग कर दी जाती है. स्केलिंग का मतलब यह है कि जो स्लॉट डिफिकल्ट है उसके मार्क्स थोड़े से बढ़ा दिए जाते हैं, 4-5 नंबर जितना भी डिफिकल्टी लेवल के बेसिस पे, और जो इजी सेक्शन होता है उसके मार्क्स थोड़े से कम कर दिए जाते हैं बिकॉज डिफरेंस आपका 6 नंबर का आ जाएगा. यहाँ पे बढ़ रहे हैं और यहाँ पे थोड़े से कम हो रहे हैं, ऐसा नहीं यहाँ पे भी 4 नंबर कम हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता. तो 1-2 नंबर यहाँ से कम होंगे और यहाँ से 4-5 नंबर बढ़ा दिए जाएंगे, तो वो डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा 6 नंबर का. तो आपके जो आपको ज्यादा दिख रहे थे वो आप सोच के देखो, इसके मार्क्स हो गए 46 47 और आपके मार्क्स हो गए 44 या 43. तो जो डिफरेंस क्रिएट हो गया, आपने ज्यादा लाए थे लेकिन अब आपके मार्क्स कम हो गए, उसके मार्क्स बढ़ गए. तो दैट इज अ फेयर कंपैरिजन, क्योंकि पेपर डिफिकल्ट था तो उसको ज्यादा मार्क्स मिलने चाहिए, आपको कम मिलने चाहिए. ये होता है स्केल्ड स्कोर. तो आई एम श्योर इसके बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा. जिस तरह से आपको बेसिक से मैंने समझा दिया है तो आपका डाउट अब स्केल्ड स्कोर क्या होता है, रॉ स्कोर क्या होता है, वो निकल गया, ठीक है. सो सेम चीज जो हमने अभी करी. So in summary, the scaled score display on the CAT scorecard is the modified version of the original raw score that takes into account difference in the difficulty level across exam slots. Scaling is necessary process to ensure a fair and standardized marking system for all the tasks. So definite hai, fair hona chahiye. Paper difficult hai to unko zyada aana chahiye, easy hai to kam aana chahiye. That is a fair scaling score. So abhi main teen terms samajh mein aa gayi, percentile kya hota hai, raw score kya hota hai aur scaled score kya hota hai. Ab dekhte hain guys, कितने स्कोर पे कितना परसेंटाइल आता है कैट में. दैट इज द एक्चुअल लास्ट ईयर के हर स्लॉट की मैं बात कर रहा हूँ, हर सेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, सो दैट यू विल हैव ए फेयर आइडिया इन योर माइंड कि कितने क्वेश्चन करके आएंगे तो कितना हमारा परसेंटाइल आ जाएगा. बट अगेन जैसे मैंने बोला था, ये फिक्स नहीं है, दैट इज बेस्ड ऑन द प्रीवियस एक्सपीरियंस. आपको जजमेंट लेना पड़ेगा ऑन द स्पॉट, ठीक है. तो आप ये माइंड सेट लेके नहीं जा सकते कि मेरे इतने सर ने बोला इतने क्वेश्चन कराऊंगा तो इतना परसेंटाइल आ जाएगा, ऐसा नहीं है. दैट इज बेस्ड ऑन the decision we take it or we make it a table based on the previous kind of papers. Similar pattern may be repeated, may not be replicated. So that is not fixed. Now we talk about overall score versus percentile. That is the actual score versus percentile I'm talking about. Last year ka paper difficult tha, 2022 ka, no doubt. So aap yahan se thoda sa idea lagao, 110 marks pe lagbhag 99.9 percentile aa jata hai guys. 99.9 matlab iske upar fir जो भी बच्चे होते हैं उनका 100 परसेंटाइल बनता है. दैट इज अ मैक्सिमम यू कैन एक्सपेक्ट आउट ऑफ, अगर हम बात करें 66 क्वेश्चन थे इनटू 3, सो 198 का पेपर था, 198 मार्क्स में से जिसने 110 मार्क्स लाए हैं उसके 99.9 परसेंटाइल आ जाएगा. 110 मार्क्स पे यू विल गेट 99.9, ओके. एंड इफ यू टॉक अबाउट 99 इवन 99 से 99.9 में जरा लुक एट द डिफरेंस इन द मार्क्स, 83.64 पे 99 आ गया था. यहाँ पे जो परसेंटाइल होता है वो बहुत कम परसेंटाइल चेंज होता है, मार्क्स में बहुत बड़ा चेंज होता है.
क्योंकि 83 पे अगर आप देखो 99% आ रहा है और 110 पे सिर्फ 99.9 आ रहा है, और इसके ऊपर 145 तक सिर्फ 0.1% ही बढ़ा है। तो आप अंदाजा लगा सकते हो कितना मार्क्स चाहिए आपको 99 से 99.9 पे जंप करने के लिए। तो दैट इज द लास्ट ईयर का डेटा, जहां पे पेपर मुश्किल था। 198 में से अगर आप 83 मार्क्स लाते हो यू विल गेट 99, और आई हैव मेक इट रेड सो दैट यू कैन कंपेयर दीज नंबर्स जो कि थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। 60 नंबर पे लगभग आपके 95% आ जाएगा। 60 नंबर समझ रहे हो, 20 क्वेश्चन आउट ऑफ 66 क्वेश्चन। अगर एक बच्चा 20 क्वेश्चन ठीक कर दे सही सही 2 घंटे में, 120 मिनट में 20 क्वेश्चन, 95% बच्चे ऐसे हैं जो नहीं कर पाते हैं ये सब, 20 क्वेश्चन भी सही नहीं कर पाते। आप अंदाजा लगा रहे हो 2 घंटे के पेपर में 20 क्वेश्चन सिर्फ 5% बच्चा ठीक कर पा रहा है, 2 लाख में से सिर्फ 10,000 बच्चा। और मैं हर बार बोलता हूं आपका जो कंपटीशन है वो इन्हीं 10,000 20,000 बच्चों से है जो 90% से अबव है। इन्हीं 20,000 बच्चों से आपका कॉम्पिटिशन है लगभग 10-20 हजार से। तो ढंग से प्रिपरेशन करो। 20 क्वेश्चन अगर आपको सिलेक्शन आता है करना, पैनिक नहीं करते हो, आराम से ला सकते हो। दैट इज द मेन थिंग, दैट इज द मेन डिफरेंस व्हाइल टेकिंग द एक्चुअल कैट और यू टेक इट कैट एट होम। तो सब कुछ वही आता है, लेकिन जो प्रेशर है, जो माइंडसेट है, वहां पे थोड़ा सा पैनिक कर जाते हैं बच्चे ज्यादातर। दैट इज द मेन कंसर्न, तो वो नहीं करना है बस। 48-49 मार्क्स पे यू विल गेट लगभग 90%। 16 क्वेश्चन ठीक करने पे 90% आ जाएगा। मोटा मोटा पिछली बार का एक आइडिया लगा लिया हमने। ये है हमारे स्कोर वर्सेस परसेंटाइल। तो आपको अगर मैं सेक्शन वाइज दिखाऊं, यू विल सरप्राइज टू सी कि इतने कम क्वेश्चन पे इतना परसेंटाइल कैसे आ रहा है। देखो जरा VSRC सेक्शन की बात करते हैं। 99 के लिए आपको लगभग लाने थे 40 मार्क्स गाइस। 99% के लिए 40 मार्क्स, लगभग 13-14 क्वेश्चन आपको करेक्ट करने थे आउट ऑफ 24 क्वेश्चन। इसमें 24 क्वेश्चन है इस सेक्शन, 13-14 क्वेश्चन करेक्ट। 95 लाने के लिए आपको लगभग 10 क्वेश्चन के आसपास सही करने थे आउट ऑफ 24। ये भी नहीं कर पाते हैं, लगभग 5% बच्चा ऐसा है जो सिर्फ 10 क्वेश्चन ठीक कर पा रहा है 24 में से, और 8 क्वेश्चन ठीक कर पा रहा है 10% बच्चा। 20,000 बच्चा ऐसा है जो 8 क्वेश्चन 1/3 ऑफ द पेपर ठीक कर पा रहा है। मतलब इसमें आप नेगेटिव भी जोड़ लो तो किसी ने 12 ठीक किए होंगे, तो गलतियां बहुत हो जाती हैं। इंग्लिश में दिक्कत ये है कि आप नेगेटिव बहुत कराते हो, तो इस नेगेटिव पे थोड़ा सा काबू रखना है। अगर मान लो आपने करे 12 ठीक, आपको लगेगा मेरे तो 36 मार्क्स आ गए, लेकिन पता चला या 15 करके आए, है ना, कि भाई मजा आ गया आज तो मैं 15 15 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ गया। लेकिन दिक्कत क्या होती है, 15 में से जब आप पेपर देखते हो तो 9-10 ही ठीक हो पाते हैं, और बाकी के 5-6 क्वेश्चन आपके गलत हो जाते हैं। इवन द एक्यूरेसी इज नॉट दैट, ये बहुत अच्छी एक्यूरेसी अगर आप 15 में से 9-10 भी ठीक कर पा रहे, तो यू अल्टीमेटली एंड अप गेटिंग 30-5 मार्क्स, लगभग वही 25 नंबर के आसपास। तो आपको लग तो रहा है कि मैं 45 का पेपर करके आऊँ, मैं तो 99.5 से ऊपर पहुंच जाऊंगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो अल्टीमेटली यू एंड अप गेटिंग 24-25। तो यहाँ पे अगर आप नेगेटिव पे थोड़ा सा काबू कर लोगे, नेगेटिव थोड़े से कम करोगे, 12 करो बट कोशिश करो कि ठीक हो, बहुत ज्यादा गलतियां ना हो, ठीक है। तो इंग्लिश में आपको ये नेगेटिव पे ध्यान देना है थोड़ा सा। तो 10 क्वेश्चन के आसपास अगर आप ठीक कराते हो तो यू कैन एंड अप गेटिंग 95% के आसपास। तो इस पर थोड़ा सा फोकस करना है। नाउ दिस इज अ सेक्शन गाइस, दिस इज मेक और ब्रेक। ये एक्चुअली क्या किया उन्होंने, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट बना दिया था काफी, और इस वजह से काफी सारा बच्चा ऐसा था जो क्वांट में भी पैनिक कर गया, क्योंकि दिस इज अ सेकंड सेक्शन। नाउ दिस इज अ सेकंड सेक्शन और ये किसी का खराब हो जाए तो जनरली बच्चा थर्ड सेक्शन तक जाते जाते पैनिक कर जाता है, जबकि थर्ड सेक्शन उतना मुश्किल नहीं था। LRDI सेक्शन काफी मुश्किल था लास्ट ईयर का। देयर वर 5 सेट्स, 5 क्वेश्चन के 4 सेट थे, 20-20 क्वेश्चन थे। अगर आपने एक सेट भी ठीक कर दिया 40 मिनट में, एक सेट आई एम टॉकिंग अबाउट, 4 में से सिर्फ एक सेट गाइस 40 मिनट में, सोचो कितने मार्क्स, 15 15 मार्क्स 15 मार्क्स 15 मार्क्स पे जरा परसेंटाइल देखो, लुक एट द परसेंटाइल एट 15 मार्क्स। 15 मार्क्स पे लगभग यू विल गेट लगभग 90% के आसपास। एक सेट भी नहीं ठीक कर पाए 90% ऑफ द क्राउड, और अगर आपने 6 7 8 क्वेश्चन ठीक कर दिए यू विल बी अमंग 95% गाइस। और अगर आपने 2 सेट ठीक कर दिए तब तो आप 99 वाली रेंज में आ जाओगे। 40 मिनट में 2 सेट, 20 मिनट फॉर पर सेट नहीं हो पाया लास्ट ईयर। ये 20 मिनट में भी एक सेट नहीं कर पाए बच्चे और पैनिक कर गए। इसलिए सिलेक्शन इज द की गाइस, रुकना नहीं। अगर आपने गलत सेट पिक कर लिया आप गए। तो यहां पे LRDI में वर्बल में मैंने बताया
नेगेटिव नहीं करना है, एलआरडीए में बता रहा हूँ सिलेक्शन इज द की। अगर आपने सही सेट पिक कर लिया, ना तो किसी सेट पे बहुत ज्यादा टाइम अवॉइड कर देना है और ना ही बहुत जल्दी निकल लेना है। जल्दी जनरली गलती क्या करते हैं बच्चे कि दे स्टार्ट एनी वन पर्टिकुलर सेट, ठीक है 3-4 मिनट लगाया, उनको लगेगा ये तो नहीं हो रहा है एंड दे लीव द सेट, और ऐसे ही करते करते वो सारे सेट छोड़ते हुए निकल जाते हैं, एंड अप गेटिंग नथिंग। ऐसा नहीं है, दिस इज रॉन्ग। ऑन द अदर हैंड दूसरा जो रॉन्ग है वो ये है कि एक ही सेट शुरू करते हैं और उसी पे लगे रहते हैं 15-20 मिनट, और फिर 15-20 मिनट बाद जाके छोड़ते हैं। आपको बीच में ना रिव्यू लेना पड़ेगा। तो आप एक सेट शुरू करो, 5-6 मिनट के बाद उसको रिव्यू करो कि यार इस पे मेरे को फर्दर टाइम देना चाहिए नहीं देना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि फर्दर टाइम देना है तब तो आप टाइम लगाओ, लेकिन अगर आपको लग रहा है कुछ नहीं आता पता चल रहा है इसको 5-6 मिनट के बाद भी, आप 5-6 मिनट के बाद निकल लो। ना तो बहुत जल्दी निकलना है ना बहुत लेट निकलना है, 5-6 मिनट के बाद एक रिव्यू देना है कि मेरे को फर्दर इस सेट पे टाइम देना है या नहीं देना है, क्योंकि टाइम तो देखो लगेगा, जल्दी तो नहीं होने वाला है। तो 5-6 मिनट के बाद आप रिव्यू देके ये डिसाइड करो कि मेरे को फर्दर इस पे 10 मिनट लगाने हैं या यहीं पे निकल के दूसरा सेट पिक कर लेना, क्योंकि सेट है आपके पास 4। अगर आपने एक सेट भी सही पिक कर लिया आप 90 परसेंटाइल वाली रेंज में आ जाओ। तो यही सीखना है गाइज एलआरडीए के सेक्शन में। तो जैसे जैसे हम सिलेबस आगे बढ़ाएंगे आई एम श्योर यू विल लर्न मेनी थिंग्स। वी आर गोइंग टू डिस्कस अराउंड 300+ सेट्स इन एलआरडीए, जिस तरह के कैट के सेट आते हैं। तो अगर आप अभी से भी अपनी प्रिपरेशन शुरू कर रहे हो आप मेरे एलआरडीए प्रैक्टिस कोर्स को अनअकैडमी पे ज्वाइन कर सकते हो, और डेफिनेटली इट इज गोइंग टू बी हेल्प यू वेरी मच इन क्लियरिंग द कैट। नाउ इफ यू टॉक अबाउट द क्वांट सेक्शन गाइस, क्वांट में थे लगभग इसमें थे 20, इसमें थे 22 क्वेश्चन। इसमें थोड़े से स्लॉट 1 थोड़ा ईजी था, स्लॉट 2 और स्लॉट 3 थोड़े डिफिकल्ट थे। तो इफ यू टॉक अबाउट स्लॉट 1, 2, 3 का, तो स्क्वेल्ड स्कोर हो क्या है, तो जो मैंने बताया आपको कंपैरिजन हो गया है, तो लगभग 90 परसेंटाइल गाइस इसमें आ गया था 17 नंबर पे, मतलब 6 क्वेश्चन ठीक करने पे, 6 क्वेश्चन 40 मिनट पे आप 90 परसेंटाइल वाली रेंज में पहुंच जाओगे। 10 क्वेश्चन ठीक करने पे आप 98 परसेंटाइल वाली रेंज में पहुंच जाओगे, और 11 क्वेश्चन पे आप 99। तो आप अंदाजा लगाओ कि पेपर कितना थोड़ा सा मुश्किल आ रहा है और कितने कम बच्चे हैं जो इस रेंज को भी क्लियर कर पा रहे हैं। तो अगेन जैसे मैंने आपको एलआरडीए में बताया सिलेक्शन, वर्बल में मैंने आपको बताया नेगेटिव, क्वांट में भी मैं बता रहा हूं अपनी स्ट्रेंथ पे खेलना है। अपने जो गलती क्या करते हैं बच्चे, हर क्वेश्चन पिक करने की कोशिश करते हैं, पहला भी कर लिया एलजेब्रा का था ट्राई जरूर करेंगे है ना, फिर 3-4 मिनट बाद लागे चाहे छोड़ देंगे, दैट इज रॉन्ग। क्यों करना है भैया अटेम्प्ट जब आपको नहीं आता एलजेब्रा, आप मत करो ना, अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो। सिलेक्शन इज द की अगेन, यू हैव टू जस्ट सेलेक्ट 10 क्वेश्चन विच इज योर कंफर्ट जोन, जो आपको आता है जिसमें आप स्ट्रांग हो आप उस पर सेलेक्ट करो ना यार, वो 10 क्वेश्चन पे खेलो। उसके बाद अगर आपको टाइम मिलता है देन स्पेंड ऑन अदर क्वेश्चन, उससे पहले आप देखो ही मत बाकी क्वेश्चन। पीएनसी क्यों करूंगा अगर मेरे को पीएनसी नहीं आता, ज्योमेट्री भी मैं क्यों टाइम लगाऊंगा अगर मैंने ज्योमेट्री इससे पहले कभी नहीं करी। हर क्वेश्चन ट्राई करने की जरूरत नहीं है, जो आपके स्ट्रेंथ वाला है, जो आपका स्ट्रांग सेक्शन है, आपको उससे क्वेश्चन चूज करके फिर आगे बढ़ना है। तो अगर आप ये थोड़ी थोड़ी स्ट्रेटेजी मैं आपको बता रहा हूँ इन पर अगर आप काम करोगे डेफिनेटली यू विल एंड अप गेटिंग मोर मार्क्स गाइस। और ऐसा कोई बहुत मुश्किल पेपर ऐसा नहीं है, क्रैक करना करते हैं बच्चे, लेकिन जो पैनिक नहीं करते हैं और जो चीज़ें बताई जाती हैं उनको फॉलो करते हैं ढंग से, ठीक है। धीरे धीरे जैसे जैसे आप पढ़ोगे, अभी मई है तो आई एम श्योर आपके पास 6 महीने 7 महीने का टाइम है, ढंग से करेंगे डिटेल में पूरा, एंड आई एम श्योर के यू विल एंड अप गेटिंग वेरी गुड मार्क्स। ये हमारा 2021 का परसेंटाइल स्कोर वर्सेस परसेंटाइल ऑलमोस्ट सेम रहता है, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है। ये पेपर कंपेरेटिवली उससे आसान था, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि वही अगर आपको क्यूए में देखना है, क्यूए में यहाँ पे 34 पे 99 आ रहा है, अगर आप पिछला साल देखो तो आपका 99 आ गया सिर्फ 33 पे, लगभग सेम 98 आपका है 29 पे, यहाँ पे आपका 98 वही 28 29 के आसपास, तो ऑलमोस्ट सेम। लेकिन एलआरडीए में थोड़ा फर्क था, यहाँ पे 99 मेरा 29 मार्क्स पे आ गया था, 2021 पे 34 पे आया था। तो ये पेपर स्लाइटली इजी था 2021 का 2022 के कंपैरिजन में। तो मोटा मोटा लगभग वही है, आपको टारगेट वही रखना है 100 मार्क्स के आसपास। अगर आप ओवरऑल ले आते हो मतलब 33-34 क्वेश्चन के आसपास ओवरऑल ठीक कर लेते हो आउट ऑफ 66 क्वेश्चन आधा पेपर, यू विल बी अमंग 99% ऑफ द कैंडिडेट, विच इज नॉट दैट डिफिकल्ट गाइस। 2 घंटे का पेपर है, 120 मिनट में 33-34 क्वेश्चन आपको टारगेट करने हैं, सही नेगेटिव कम करना है, सही क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। तो आई एम श्योर कि आफ्टर दिस वीडियो योर डाउट्स कि कितने क्वेश्चन पे कितना परसेंटाइल बनता है विल बी क्लियर, और आपका एक माइंड सेट बन जाना चाहिए
कि हमें किस किस तरह से अपनी पढ़ाई को करना है, क्या क्या गलतियां नहीं करनी है जो मैंने बताई है। ठीक है, तो गुड लक गाइस, इस वीडियो को फॉरवर्ड जरूर करना, अगर आपको सही लगा कमेंट जरूर करना। इफ यू नीड सर्टेन मोर वीडियो फ्रॉम माई साइड लेट मी नो, और मैंने ना इसके पीडीएफ का डिटेल लिंक में डाल दिया है, तो अगर आपको पीडीएफ भी चाहिए तो आपको गूगल ड्राइव पे मिल जाएगा, उसका लिंक है वो आप देख सकते हो। ठीक है, चलिए, गुड लक गाइस।